नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं। स्वागत है आप सभी का बेस्ट हेल्थ टिप्स चैनल में। मैं एमडी खुर्शीद आलम फिर एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, आज की वीडियो में आप लोगों को छोटे बच्चे 1 माह 2 माह 3 माह 4 माह 5 माह 6 माह तक के बच्चों को जो खांसी हो जाते हैं, सर्दी खांसी, उसके उपचार के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, छोटे बच्चे को अगर खांसी हो जाए या सीना जाम रहे, कफ रहे जाम होकर, तो आप ये जो जैसिल ड्रॉप देख रहे हैं, जी हाँ दोस्तों, ये आयुर्वेदिक ड्रॉप है। जी हाँ दोस्तों, और कफ ड्रॉप है फॉर चिल्ड्रेन, यहाँ लिखा हुआ। जी हाँ दोस्तों, कफ ड्रॉप फॉर चिल्ड्रेन, बहुत ही अच्छा दवाई है जी दोस्तों। ये बच्चे का खांसी के लिए प्रॉपर दवाई है। अगर खांसी के साथ नाक भी बहता हो तो आप ये जो देख रहे हैं एंटीबायोटिक, ये भी पिला सकते हैं आप। अगर आपको ये मेडिकल में नहीं मिल रहा हो तो आप ये जो देख रहे हैं ब्रोडिसिलिन, ये भी एम्पिसिलिन है, और ये भी सर्दी खांसी में बहुत ही मदद करता है। ये दवाई जो है इसको मदद करेगा। जी हाँ दोस्तों, दोनों मिलकर बच्चे को सर्दी खांसी दूर करेगा। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अच्छा दवाई है। जी हाँ दोस्तों, इसे पिलाना कैसे है आपको मैं वो भी बता देता हूँ। जी हाँ दोस्तों, जैसे अगर बच्चे को सिर्फ खांसी है तो आप ये जो देख रहे हैं ये जैसिल ड्रॉप, ये 5 बूंद दे दीजिए पिलाने वाले ये ड्रॉप की सहायता से। जी हाँ दोस्तों, ये जो ड्रॉप देख रहे हैं पिलाने वाले ड्रॉप की सहायता से ये 5 बूंद दे दीजिए। अगर खांसी के साथ सर्दी भी है, नाक भी चूते हैं, तो बच्चे को ये जो देख रहे हैं एजिबैक्ट, जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा दवाई है बच्चे के लिए। और ये ब्रोडिसिलिन ड्रॉप्स जो देख रहे हैं सस्पेंशन, ये भी बहुत ही अच्छा दवाई है, इसे भी 5 बूंद पिला दीजिए। अगर ये मिल रहा हो तो ये पिलाने का ज़रूरत नहीं है, अगर ये है तो इसे ज़रूरत नहीं है। दोनों में एक कोनो लीजिए। जी हाँ दोस्तों, लेकिन ये होना ही चाहिए। ये आयुर्वेदिक ड्रॉप है और खांसी के लिए बहुत अच्छा दवाई है। जी हाँ दोस्तों, आप या इसके साथ में आप या इसको ले लीजिए या इसके साथ में आप या इसको ले लीजिए, कोनो एक चीज़ को चुनना होगा। जी हाँ दोस्तों, आप मिलाइए, मिला के खिलाइए, आपका बच्चा तुरंत ठीक हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल का बटन दबा दीजिए, ताकि मेरा नेक्स्ट वीडियो जो है आपको सबसे पहले मिल सके और अपने से आप इलाज कर सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।